जल चुका है यहाँ पे, और मैं इसको खाऊंगा। ओके, आग जल चुका है ऑलरेडी, इसको हम लगाने वाला है इसको आग पे। गाइस ये फाइनली पक चुका है, देख सकते हैं आप यहाँ पे। No God! सबसे पहले इसको पैर खाएंगे। बहुत टेस्टी है, तेल है, बहुत प्रोटीन, बहुत कसम से बोल रहा हूँ। जो दौड़ने वाला बंदा है वो खा सकता है। 10 मिल गया ना आपको, पूरे एक हफ्ते तक आप जिंदा रह सकते हैं नॉर्थ ईस्ट के जंगल में, खासकर रिवर साइड में अगर मिलेगा तो। ये ओके, इसको भी खाएंगे अभी, ये ऑलरेडी पक चुका है।